हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अखिल और आज की इस वीडियो में हम परसेंटेज से पार्ट 7 करेंगे। इसमें हम क्वेश्चन नंबर 126 से स्टार्ट करेंगे क्योंकि 126 से पहले जितने भी क्वेश्चन हैं वो हमने पिछली वाली वीडियोस में कवर कर लिया है। तो स्टार्ट करते हैं आज के पहले क्वेश्चन से। देखो इसमें पहला क्वेश्चन क्या दिया है, किसी परीक्षा में ए तथा बी क्रमशः अधिकतम अंकों का 60% तथा 30% अंक प्राप्त करते हैं। इनके प्राप्तांकों का योग 783 है। तो परीक्षा में पूर्णांक कितने हैं ये हमें निकालना है। पूर्णांक का मतलब टोटल नंबर हमें निकालना है। तो मान लीजिए टोटल नंबर है 100%। अब देखो हमें क्या दिया है कि इनके प्राप्तांकों का योग, यानी इनके का मतलब a प्लस बी के प्राप्तांकों का योग हमें दिया है कितना है, 783 है। और इनके अंकों का प्रतिशत भी हमें दिया है। a का 60% है तो यहाँ पे 60% हो जाएगा, प्लस b का 30% है तो यहाँ पे 30% हो जाएगा। बराबर किसके होगा, 783 के। तो इनको जोड़ दो, 90% बराबर हो जाएगा 783। ठीक है, हमें किसकी वैल्यू चाहिए, हमें 100% की वैल्यू चाहिए। तो इसको नीचे ले गया हो तो 1% बराबर होगा 783/90 और 100 के लिए क्या करेंगे, दोनों साइड 100 से गुणा कर देंगे। तो इससे ये वाला कैंसिल हो जाएगा, 9 से इसको काट दो, 8 9 72 और 7 9 63, यानी कितना हो जाएगा, ये 870 के बराबर हो जाएगा। इसका मतलब कौन सा हमारा आंसर होगा, बी वाला हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो इस प्रकार से हम इसको सॉल्व कर सकते हैं। अब देखो इसमें अगला क्वेश्चन क्या दिया है, 1 से 70 तक की कितने प्रतिशत संख्याओं के वर्ग के अंत में 1 आता है। अब देखो जब हम किसी संख्या का स्क्वायर करते हैं, मान लीजिए कोई संख्या x है, इसका हम स्क्वायर करते हैं, तो इस संख्या के इकाई के अंक में 1 कब आएगा, जब उस संख्या के इकाई के अंक में या तो 1 हो या 9 हो। ये हमने वर्गमूल और घनमूल वाले चैप्टर में पढ़ा है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो यहाँ पे आई बटन में मैं लिंक दे दूंगा, वहाँ पे जाके उसको देख सकते हैं। ठीक है, यानी किसी भी संख्या के इकाई के अंक में 1 और 9 आने का मतलब क्या है, यानी अगर मैं 1 का स्क्वायर करता हूँ तो 1 आता है, 9 का स्क्वायर करता हूँ तो कितना आता है, 81। देखो इसके वर्ग के इकाई के अंक में 1 आ रहा है और उस संख्या का इकाई के अंक भी 9 है। इसी प्रकार से 11 का स्क्वायर करते हैं तो 121 होगा। ठीक है, इसके इकाई के अंक में भी 1 आ रहा है और इसके इकाई के अंक में भी 1 है। इसी प्रकार से 19 के स्क्वायर में भी आएगा, कितना होता है, 361। देखो इसके इकाई के अंक में भी 9 है और यहाँ पे भी 1 आ रहा है। तो हमें क्या चाहिए, संख्याओं के वर्ग के अंत में 1 आता है, यानी हमें यही चाहिए। ठीक है, तो क्या करेंगे, देखो 1 से 70 तक टोटल कितने नंबर होंगे। अब देखो 1 से लेकर 10 तक कितने होंगे, इसमें 2 हो जाएंगे, एक तो 1 होगा, एक 9 होगा। इसी प्रकार से 11 से लेकर 20 तक भी 2 होंगे, 21 से लेकर 30 तक भी 2 होंगे। ठीक है, ऐसे करते करते कहाँ तक जाना है हमें, टोटल 70 तक जाने हैं। यानी ये टोटल कितने पेयर हैं, टोटल यहाँ पे 7 पेयर हैं और एक पेयर में 2 आ रहे हैं। इसका मतलब कितना होगा, 2 से गुणा कर दो तो टोटल हो जाएंगे 14। यानी 1 से लेकर 70 तक टोटल 14 नंबर हैं जिनकी संख्याओं के वर्ग के अंत में 1 आता है। तो हमें क्या निकालना है, इनका प्रतिशत निकालना है। टोटल कितने हैं, टोटल हैं 70, तो बटे में 70 कर देंगे और प्रतिशत के लिए 100 से गुणा कर देंगे। तो इससे ये कैंसिल, 7 से इसको काट दो, कितना होगा, 20 हो जाएगा, यानी 20% हमारा आंसर होगा। इसका मतलब कौन सा हमारा आंसर होगा, डी वाला हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो इस प्रकार से हम इसको सॉल्व कर सकते हैं। अब देखो इसमें अगला क्वेश्चन क्या दिया है, सोनू ने मोना से 10% अधिक निवेश किया। सोनू ने मोना से 10% अधिक का मतलब इसका 110% निकाल दो, तो कितना हो जाएगा, इससे ये कैंसिल, यानी 10s बराबर हो जाएगा 11m। आगे दिया है तथा मोना ने रघु से 10% कम निवेश किया। मोना ने रघु से 10% कम का मतलब 100 में माइनस कर दो। ठीक है, तो कितना हो जाएगा, इससे ये कैंसिल, यानी 10m बराबर हो जाएगा 9r। आगे दिया है यदि तीनों ने कुल 5780 रुपये निवेश किए हों। तीनों का मतलब क्या है, सोनू प्लस मोना प्लस रघु, इनका योग हमें दिया है कितना है, 5780। तो हमें क्या निकालना है, रघु ने कुल कितना निवेश किया ये हमें निकालना है। तो सबसे पहले तो यहाँ पे मुझे इनका अनुपात निकालना होगा। ठीक है, तो कैसे निकालूंगा, सोनू, रघु और मोना। अब देखो इसको मैं 2-3 तरीके से निकाल सकता हूँ। देखो एक तरीका तो ये है कि मोनू का हमें यहाँ पे भी दिया है, यहाँ पे भी दिया है, तो मैं मोनू का निवेश कुछ मान लूँगा, बट मुझे ऐसा मानना होगा जिससे हमारी वैल्यू फ्रैक्शन में ना आए। तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, 9 को नीचे लेके आऊँगा और यहाँ पर ये 10 है, इसको नीचे लेके आऊँगा, यानी मुझे 10 और 9 का एलसीएम मानना होगा। ठीक है, तो मोनू का कितना मान लूँगा मैं, 90 मान लूँगा। तो यहाँ से मैं सोनू का निकाल सकता हूँ। सोनू का कितना हो जाएगा, 11/10 इंटू मोनू का 90 माना है, तो इससे ये कैंसिल हो जाएगा, यानी सोनू का 99 हो जाएगा। इसी प्रकार से मुझे रघु का निकालना है, तो कैसे निकालूंगा, r बराबर हो जाएगा 10 और मोना का मैंने 90 माना है, तो यहाँ पर 90 हो जाएगा बटे में 9, इससे ये कैंसिल, यहाँ पे 10 यानी 100 हो जाएगा। तो इनका मैंने अनुपात निकाल दिया। एक तरीका तो ये है। दूसरा तरीका क्या है, देखो सोनू अनुपात मोनू, इसका अनुपात हमें दिया है कितना है, सोनू का 11 होगा और मोनू का इस पर जाएगा, यानी मोनू का 10 हो जाएगा।
इसी प्रकार से यहाँ पे मोनू और रोगों का अनुपात निकाल दो। मोनू का इस पे जाएगा, यानी मोनू का 9 होगा, अनुपात रोगों का 10 होगा। ठीक है, अब देखो ये भी मोनू का है, ये भी मोनू का है, बट यहाँ पे 10 है, यहाँ पे 9 है, तो मुझे इनको बराबर करना होगा। तो मैं इसको 9 से गुणा करूँगा और इसको 10 से गुणा करूँगा, तो तब कितना आ रहा है, देखो तब भी ये सोनू का आ रहा है 99, मोनू का आ रहा है 90। ठीक है, यहाँ से भी मोनू का आएगा 90 और रामू का आएगा 100, यहाँ पे 100 होगा। ठीक, तो इस प्रकार से हम इनको निकाल सकते हैं। अब देखो तीनों की वैल्यू मैंने निकाल दी, तो यहाँ पर रख दो। तो 99 + 100 + 90 बराबर किसके होगा, 5780 के। तो इनको जोड़ दो, ये किसके बराबर होगा, 289 के बराबर होगा। इसकी वैल्यू होगी 5780, तो एक की वैल्यू निकाल दो, 5780 बटा 289। मुझे किसकी वैल्यू चाहिए, मुझे रघु की वैल्यू चाहिए, यानी मुझे 100 की वैल्यू चाहिए, तो 100 से गुणा कर देंगे। ठीक है, तो इससे ये काट दो, यहाँ पे 2 बार जाएगा, यानी 20 हो जाएगा। तो इसका गुणा कर दो, कितना हो जाएगा, ये टोटल 2000, यानी कौन सा हमारा आंसर होगा, बी वाला हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो इस प्रकार से हम इसको सॉल्व कर सकते हैं। अब देखो इसमें अगला क्वेश्चन क्या दिया है, एक कंपनी को बॉल बियरिंग की 2 किस्तें मिलती हैं। ठीक है, 2 किस्तें मान लो, पहली और दूसरी। आगे दिया है तथा दूसरी किस्त, देखो दूसरी किस्त कौन सी है, ये वाली है। दूसरी किस्त पहली किस्त से, देखो पहली कौन सी है, ये वाली, पहली से 2 गुनी, इससे क्या, इससे 2 गुना है, यानी इसकी वैल्यू इसके बराबर है। आगे दिया है पहली किस्त में 1% बॉल बियरिंग खराब थी। अब देखो मान लीजिए पहली किस्त में टोटल 100 बॉल बियरिंग है। ठीक है, तो दूसरी में कितनी हो जाएंगी, यहाँ पे 100 की वैल्यू रख दो, यानी पहली की वैल्यू रख दो, तो कितना हो जाएगा, दूसरी में हो जाएंगी 200। ठीक है, तो पहली में 100, दूसरी में 200 हो जाएंगी। इसमें से देखो 100 में से 1% खराब है, यानी कितनी खराब है, टोटल 1 खराब है। आगे दिया है तथा दूसरी किस्त में 4.5% खराब थी। देखो दूसरी कितनी है, दूसरी में टोटल 200 हैं, इनका 4.5% निकाल दो, तो कितना हो जाएगा, इससे ये कैंसिल, तो इनका गुणा कर दो, 45 दूनी 90, यानी 9.0 या 9 के बराबर हो जाएगा। देखो पहली में 1 खराब थी, दूसरी में 9 खराब हो जाएंगी। ठीक है, आगे क्या दिया है, यदि कुल 100 बॉल बियरिंग खराब हो। देखो हमने टोटल कितनी निकाली, पहली में 1 और दूसरी में 9, यानी हमने टोटल 10 निकाली, बट इसमें दिया है कि टोटल 100 खराब हैं, यानी 10 की वैल्यू किसके बराबर होगी, 100 के बराबर हो जाएगी। हमें क्या निकालना है, तो पहली किस्त में कितनी बॉल बियरिंग खराब थी। देखो पहली किस्त में कितना माना है हमने, 100 माना है, तो मुझे 100 की वैल्यू निकालनी होगी। 10 की वैल्यू 100 के बराबर, तो 100 के लिए मैं दोनों साइड 10 से गुणा कर दूंगा, तो कितना हो जाएगा, ये 1000, यानी कौन सा हमारा आंसर हो जाएगा, सी वाला हमारा आंसर होगा। ठीक है, तो इस प्रकार से हम इसको भी सॉल्व कर सकते हैं। अब देखो इसमें अगला क्वेश्चन क्या दिया है, एक परीक्षा में 150 प्रश्न दिए गए तथा प्रत्येक प्रश्न का 1 अंक है। मीनल ने प्रथम 75 प्रश्नों में से 80 प्रश्नों का सही उत्तर दिया। कुल 60% अंक प्राप्त करने हेतु उसे शेष प्रश्नों में से कितने प्रश्नों का सही उत्तर देना चाहिए, ये हमें निकालना है। अब देखो टोटल कितने प्रश्न हैं, टोटल 150 प्रश्न हैं। एक प्रश्न 1 अंक का है, तो 150 कितने अंक के होंगे, 150 गुणा 1, यानी 150 नंबर के टोटल हो जाएंगे। ठीक है, और इसमें दिया है कि टोटल 60% अंक प्राप्त करने हैं, यानी 150 का 60% कितना होगा, 2 जीरो से ये 2 जीरो कैंसिल, यानी टोटल 90 नंबर लेके आने होंगे। और इसमें यह भी दिया है कि मीनल ने प्रथम 75 प्रश्नों में से 80 प्रश्नों का सही उत्तर दिया। तो 75 का 80% निकाल दो, इसको 20 से काट दो, यहाँ पे होगा 4, यहाँ पे होगा 5, 5 से इसको काट दो, 5 कम 5 और 5 5 25, यानी 15 चौको 60 है। देखो 60 नंबर तो वो लेके आ गया, नंबर कितने लेके आने हैं, टोटल 90 नंबर लेके आने हैं। ठीक है, यानी कितने और नंबर लेके आने होंगे, 30 नंबर और लेके आने होंगे। हमें क्या निकालना है, उसे शेष प्रश्नों में से कितने प्रश्नों का सही उत्तर देना चाहिए। देखो कितनों का देना चाहिए, 30 नंबर का, और अगर इसका प्रतिशत निकालना है, ठीक है, तो प्रतिशत निकालना है तो नंबर तो हमें 30 लेके आने हैं। किस में से लेके आने हैं, देखो 75% तो उसने कर दिए, टोटल 150 है, तो 150 में से 75 माइनस कर दो, कितना बचे 75, और इसका प्रतिशत निकालना है तो गुणा कर देंगे 100 से। तो 25 से काट दो, 25 थी 75, 25 को 100, 3 से काट दो, यहाँ पे होगा 10, यानी कितना हो जाएगा, ये 40%। ठीक है, तो इस प्रकार से हम इसको सॉल्व कर सकते हैं। अब देखो इसमें अगला क्वेश्चन क्या दिया है, किसी जनपद की जनसंख्या 8500 है। ठीक है, 8500 मान लो। आगे दिया है इसके प्रथम वर्ष में 20% की वृद्धि हो। देखो पहले साल में 20% की वृद्धि होती है, यानी 100 में वृद्धि होगी, तो इसका डायरेक्ट 120% निकाल दो। आगे दिया है तथा द्वितीय वर्ष में 25% की वृद्धि हो। देखो पहले साल का तो हमने ये निकाल दिया, इसमें भी कितने की वृद्धि होती है, 25% की वृद्धि होती है, तो इसका 125% निकाल दो। ठीक है, हो तो 2 वर्ष के बाद इसकी जनसंख्या क्या होगी, यानी मुझे इसकी वैल्यू निकालनी होगी। तो कितना होगा ये, सबसे पहले तो इसको 25 से काट दो, यहाँ पे होगा 4, यहाँ पे होगा 5, फिर इसको 20 से काट दो, यहाँ पे होगा 6, यहाँ पे होगा 5,
5 से इसको कैंसिल कर दो, फिर इसको 4 से काट दो, यहाँ पे होगा 4 दूनी 8, 4 एकम 4, 1 बचा 10, यानी 4 दूनी 8 और 5 चौको 20। ठीक, फिर इनका गुणा कर दो, कितना होगा 6 पंजे 30, 6 दूनी 12 और 3 15 को 5, 6 एकम 6, 1 7 और 6 दूनी 12, यानी 12,750। इसका मतलब कौन सा हमारा आंसर होगा, बी वाला हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो इस प्रकार से हम इसको भी सॉल्व कर सकते हैं। अब देखो इसमें अगला क्वेश्चन क्या दिया है, किसी संपत्ति का मूल्य प्रति वर्ष उसके प्रारंभिक वर्ष की तुलना में 10% कम हो जाता है। 10% कम होने का मतलब 100 में माइनस कर दो, यानी 90/100 हो जाएगा। ठीक है, यदि संपत्ति का वर्तमान मूल्य कितना है, 81,000 रुपये है, तो हमें क्या निकालना है, तो 2 वर्ष पहले उसका मूल्य कितना था ये हमें निकालना है। अब देखो सबसे पहले तो हम इसके कॉन्सेप्ट को समझते हैं। ठीक है, तो मान लीजिए 2 वर्ष उसका मूल्य x रुपये था। ठीक है, तो प्रत्येक साल क्या होता है कि 10% की कमी होती है। तो पहले साल इसका 10% की कमी, यानी इसका 90% निकाल दो। पहले साल के लिए निकाला हमने, 2 साल के लिए निकालना है तो दूसरे वर्ष भी इसमें 90% की कमी होगी। ठीक है, दूसरे साल के लिए भी निकाला, इसकी वैल्यू हमें दी है किसके बराबर है, 81,000 के बराबर है। हमें क्या निकालना है, 2 वर्ष पहले उसका मूल्य कितना था, यानी मुझे x की वैल्यू निकालनी होगी। तो मैं क्या करूँगा, देखो 2 जीरो से ये 2 जीरो कैंसिल हो जाएंगे, 9 में 81 से ये कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पे होगा 2000। ठीक है, तो x की वैल्यू निकाल दो, कितना होगा 2000 गुणा 100, यानी 2 लाख रुपए हो जाएगा। ठीक, तो ये तो इसके कॉन्सेप्ट की बात हुई। अब देखो एग्जाम में हमें इसको किस प्रकार से सॉल्व करना है। देखो हमें दिया है कि वर्तमान में उसकी संपत्ति कितना है, 81,000 रुपये है। अब देखो अगर हमें वर्ष में पहले जाना हो तो ये जो कमी हमें दी है इसका उल्टा कर देंगे, यानी कितना हो जाएगा, ये 100/90 हो जाएगा। इसी प्रकार से पहले साल के लिए ये निकाला, दूसरे साल के लिए निकालेंगे तो ये 100/90 हो जाएगा। तब इसको सॉल्व करेंगे तो हमारा आंसर डायरेक्ट आ जाएगा। देखो यही चीज़ तो है, अगर मैं इसको ऊपर लेके जाता हूँ तो गुणा 100 और बटे में 90, तो यहाँ पे डायरेक्ट इसको निकाल सकते हैं। ठीक है, तो इस प्रकार से इसको हम सॉल्व करेंगे। ठीक, तो वर्ष में अगर हमें पीछे जाना है तो हम क्या करेंगे, इसका उल्टा कर देंगे, और अगर आगे जाना हो तो यही चीज़ लिख देंगे। ठीक, तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। अब देखो इसमें अगला क्वेश्चन क्या दिया है, एक गांव में प्रतिवर्ष 10% बच्चों की वृद्धि होती है। यदि वर्ष 2003 में बच्चों की संख्या 2000 हो, देखो 2003 में बच्चों की संख्या 2000 है। ठीक है, तो वर्ष 2006 में बच्चों की संख्या कितनी होगी ये हमें निकालना है। देखो एक साल में 10% की वृद्धि होती है, यानी पहले साल कितनी होगी, इसका 110% निकाल दो। तो 2003 का था, ये 2004 का हमने निकाल दिया। फिर 2005 का कितना होगा, इसका भी 110% निकाल दो, ये 2005 का हो गया। और 2006 के लिए कितना होगा, इसका भी 110% निकाल दो। तो ये हमने 2006 का निकाल दिया। अब इसको सॉल्व करो, कितना हो जाएगा, ये 3 जीरो से ये 3 जीरो कैंसिल, ये 3 जीरो से ये 3 जीरो कैंसिल, कितना हो जाएगा, ये 2 × 11 का क्यूब, यानी 1331। तो इसको गुणा कर दो, 2 6 6 2, यानी कितना हो जाएगा, ये 2662। इसका मतलब कौन सा हमारा आंसर होगा, ई वाला हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक, तो इस प्रकार से हम इसको भी सॉल्व कर सकते हैं। अब देखो इसमें अगला क्वेश्चन क्या दिया है, किसी कस्बे की जनसंख्या में पहले वर्ष 5% की वृद्धि हुई। 5% की वृद्धि का मतलब 105/100 होगा। ठीक है, तथा दूसरे वर्ष 5% की कमी हुई, कमी का मतलब 95/100 होगा। यदि दूसरे वर्ष के अंत में इसकी जनसंख्या 7,980 हो, तो पहले वर्ष के प्रारंभ में इनकी जनसंख्या क्या थी। देखो इसमें भी हमें क्या करना है, पहले जाना है। तो पहले के लिए मैंने क्या बोला था, इनका उल्टा कर देते हैं। तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, ये 100/105 हो जाएगा। ठीक, इसी प्रकार से इसका भी उल्टा कर दो, ये हो जाएगा 100/95। फिर इसको सॉल्व करेंगे, कितना होगा ये, देखो इसको 5 से काट दो, यहाँ पे होगा 20, यहाँ पे होगा 21। फिर इसको भी 5 से काट दो, यहाँ पे होगा 20, यहाँ पे होगा 19। फिर 19 से इसको काट दो, 19 चौको 76, 19 दूनी 29, यानी 420 होगा। 21 से इसको कैंसिल कर दो तो यहाँ पे 20 हो जाएगा। तो कितना आ रहा है ये, 20 20 20, यानी 20 का क्यूब कितना होगा, 8000। इसका मतलब कौन सा हमारा आंसर होगा, डी वाला हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो इस प्रकार से हम इसको भी सॉल्व कर सकते हैं। अब देखो इसमें अगला क्वेश्चन क्या दिया है, एक राज्य की जनसंख्या में प्रतिवर्ष 10% की वृद्धि होती है। वृद्धि का मतलब 110/100 हो जाएगा। ठीक है, यदि वर्ष 2003 में इस राज्य की जनसंख्या 15 लाख है, 15 लाख हो, तो वर्ष 2005 में इसकी जनसंख्या कितनी थी। देखो प्रत्येक साल 10% की वृद्धि होती है, तो इसका पहले साल का निकालो, ये निकल जाएगा 2004 का। फिर इसमें 10% की और वृद्धि कर दो तो ये निकल आएगा 2005 का। तो कितना हो जाएगा ये, देखो 2 जीरो से ये 2 जीरो कैंसिल हो जाएंगे। 15 गुणा 11 का स्क्वायर कितना होगा, 121, बटे में कितना होगा, बटे में 100 होगा, बराबर 15 कम 15,
15 दूनी 30, 1 31 को 1 और 15 कम 15, 5 और 3 8 यानी 18 बटे कितना हो जाएगा ये 100। तो इसका भाग 100 में करेंगे तो दशमलव यहाँ पे आएगा, इसका मतलब कितना होगा ये 18.15 लाख हो जाएगा। इसका मतलब कौन सा हमारा आंसर होगा, ई वाला हमारा आंसर होगा। ठीक है, तो इस प्रकार से हम इसको भी सॉल्व कर सकते हैं। अब देखो इसमें अगला क्वेश्चन क्या दिया है, एक नगर की जनसंख्या 48,600 है, 48,600 मान लो। यदि पहले वर्ष इसमें 25% की वृद्धि हो, देखो 25% की वृद्धि होती है तो कितना हो जाएगा, इसका 125% निकाल देंगे। तथा दूसरे वर्ष में 8% की घटोतरी होती है। घटोतरी का मतलब क्या है कि इसमें कमी हो रही है, तो क्या निकाल देंगे, 100 में माइनस कर देंगे तो 92/100 हो जाएगा। तो 2 वर्ष के अंत में इस नगर की जनसंख्या कितनी होगी, यानी मुझे इसकी वैल्यू निकालनी होगी। अब इसको 25 से कैंसिल कर दो, यहाँ पे होगा 5, यहाँ पे होगा 4। ठीक है, 4 से इसको कैंसिल कर दो, 4 एकम 4, 4 दूनी 8, 4 एकम 4 और 5 को 20। फिर क्या करूँगा मैं, फिर इसको 25 से कैंसिल कर दो, तो 25 को 100, इसको कैंसिल कर दो, कितना हो जाएगा ये 25 को 100, 21 बचा 215 यानी 25 8 200, फिर 15 बचा 150 यानी 25 सके 150। फिर 4 से इसको काट दो, यहाँ पे कितना होगा, 4 दूनी 8 और 3 को 12। फिर इनका गुणा कर दो यानी 486 गुणा 5 गुणा 23, तो किसके बराबर आएगा ये 55,890, यानी कौन सा हमारा आंसर हो जाएगा, ई वाला हमारा आंसर होगा। ठीक है, तो इस प्रकार से हम इसको भी सॉल्व कर सकते हैं। ठीक इसी प्रकार से देखो इसमें अगला क्वेश्चन क्या दिया है, 3 वर्ष पूर्व एक कस्बे की जनसंख्या 1,60,000 थी। यदि यह प्रतिवर्ष क्रमशः 3%, 2.5% तथा 5% की दर से बड़ी हो तो इसकी वर्तमान जनसंख्या कितनी होगी। देखो 3 वर्ष पहले कितनी थी, 1,60,000 थी। पहले साल कितनी बढ़ती है, 3%, यानी 100 में ऐड कर दो तो 103/100 हो जाएगा। दूसरे साल बढ़ती है 2.5, तो 100 में ऐड कर दो 102.5/100 हो जाएगा। ठीक है, तीसरे साल 5 यानी 105/100 हो जाएगा। तो इसको सॉल्व कर दो, हमारा आंसर आ जाएगा। ठीक है, अब देखो यहाँ पे दशमलव है तो इसको हटाएंगे तो यहाँ पे बटे में 0 से गुणा करना पड़ेगा। फिर इसको 25 से काटेंगे, यहाँ पे होगा 40 और यहाँ पे होगा 41। फिर इसको 5 से काटेंगे, यहाँ पे होगा 21, यहाँ पे होगा 20। फिर 1 2 3 4 0 से ये 4 0 कैंसिल हो जाएंगे। 4 दूनी 8 से इसको काट दो, यहाँ पे होगा 2। फिर इनका गुणा करेंगे यानी 21 दूनी 42 गुणा 103 गुणा 41। ठीक, तो इनका गुणा कर दो, कितना आएगा ये 1,77,366, यानी कौन सा हमारा आंसर होगा, सी वाला हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो इस प्रकार से हम इसको भी सॉल्व कर सकते हैं। अब देखो इसमें अगला क्वेश्चन क्या दिया है, एक मकान का मूल्य 5 लाख रुपए है तथा इसके मूल्य में प्रतिवर्ष 10% की कमी आती है। कितने वर्ष बाद इसका मूल्य 3,64,500 हो जाएगा। अब देखो मकान का मूल्य कितना है, 5 लाख है और इसमें दिया है कि प्रत्येक वर्ष 10% की कमी आती है, यानी पहले साल कितना कम होगा 90/100, इसका 90/100 करेंगे। फिर दूसरा साल क्या होगा, इसका भी 90/100 करेंगे। अब देखो हमें नहीं पता कि कितने साल में इसकी वैल्यू इसके बराबर होती है, तो मान लीजिए x ईयर में होती है तो क्या हो जाएगा, इसका पावर में x हो जाएगी। देखो अगर 2 साल में होगी तो इसकी पावर 2 हो जाएगी। ठीक है, क्योंकि 90/100 इसको स्क्वायर लिख सकते हैं। 3 साल में होगी तो पावर 3 होगी, यानी इसकी वैल्यू हमें दी है किसके बराबर होगी, 3,64,500 के बराबर है। तो इसको मैं नीचे लेके आऊँगा तो कितना हो जाएगा, बटे में यहाँ पे हो जाएगा 5 के आगे 5 0। अब इसको सॉल्व करो, कितना होगा ये, इससे ये वाला कैंसिल हो जाएगा। ठीक है, इसको 5 से काट दो, यहाँ पे होगा 1000, यहाँ पे कितना होगा 5 7 35, 5 दूनी 10 और 5 9 में 45। अब देखो ये किसका क्यूब होगा, ये 9 का क्यूब होगा और ये 10 का क्यूब होगा। यानी यहाँ पे मैं क्या लिख सकता हूँ, इसको मैं लिख सकता हूँ 9/10 का होल क्यूब। और यहाँ पे क्या है, इससे ये कैंसिल कर दो, यहाँ पे है 9/10 की पावर x। इसका मतलब बेस सेम है तो इनको आपस में बराबर किया जा सकता है, यानी x बराबर होगा 3, यानी 3 साल में इसकी जो प्राइस है वो इतनी हो जाएगी। अब देखो एग्जाम में इसको कैसे सॉल्व करना है। देखो हमें प्राइस कितनी बनानी है, प्राइस बनानी है 3,64,500। कितने में से बनानी है, 5 लाख में से बनानी है। ठीक है, तो इस प्रकार से यहाँ पे लिख देंगे। अब क्या करेंगे, इसको भाग कर दो। देखो 2 0 से ये 2 0 कैंसिल होंगे, तब तक भाग करेंगे जब तक कि ये पूरे कैंसिल नहीं हो जाते। ठीक है, तो फिर इसको 5 से काट दो, यहाँ पे हो जाएगा 1000 और यहाँ पे कितना होगा, यहाँ पे होगा 729, तो ये होगा 729/1000। ठीक है, अब देखो ये किसी भी संख्या से पूरी बार नहीं कट रहे हैं और इस प्रकार के जो क्वेश्चन होते हैं उसमें हमेशा ही ये किसी न किसी संख्या की या तो क्यूब बनेंगे या तो स्क्वायर बनेंगे या पावर 4 बनेगी।
ठीक है। तो इसमें देखो 729 किसका क्यूब होता है, 9 का क्यूब होता है, और 1000 किसका क्यूब होता है, 10 का क्यूब होता है। आपको संख्याओं का क्यूब पता होना चाहिए। तो यहाँ पे क्या होगा, 9/10 का क्यूब, और जितना भी क्यूब में आएगा वही हमारा आंसर होगा। 3 आ रहा है यानी 3 वर्ष बाद हो जाएगा। इसका मतलब कौन सा हमारा आंसर होगा, ए वाला हमारा आंसर होगा। ठीक है। तो इस प्रकार से हम इस टाइप के क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। अब देखो इसमें अगला क्वेश्चन क्या दिया है, एक नए स्कूटर का मूल्य 25,000 है। प्रत्येक वर्ष के अंत में इसका मूल्य उस वर्ष के आरंभिक मूल्य का 80% रह जाता है। तो 3 वर्ष बाद स्कूटर का मूल्य कितना होगा, ये हमें निकालना है। तो स्टार्टिंग में टोटल प्राइस कितना है स्कूटर का, 25,000 है। ठीक है। और इसमें दिया है कि प्रत्येक वर्ष के अंत में इसका मूल्य उस वर्ष के प्रारंभिक में, देखो प्रारंभिक में 25,000 था, प्रारंभिक के मूल्य का इसका कितना, इसका 80% रह जाता है। यानी पहले साल में तो इतना हो जाएगा, 3 वर्ष बाद का निकालना है तो दूसरे साल में भी इसका 80% होगा, और तीसरे साल में भी इसका 80% होगा। तो इसको 20 से काट दो, यहाँ पे होगा 4, यहाँ पे होगा 5, यहाँ पे भी होगा 4, यहाँ पे होगा 5, यहाँ पे होगा 4, यहाँ पे होगा 5। ठीक है। अब 5 5 25 से इसको काट दो, यहाँ पे होगा 1000, फिर 5 से इसको काट दो 200। अब 4 का क्यूब कितना होगा, 64। ठीक है। तो इनको गुणा कर दो, 4 दूनी 8 और 6 दूनी 12, यानी 12,800 के बराबर होगा। इसका मतलब कौन सा हमारा आंसर होगा, डी वाला हमारा आंसर होगा। ठीक। तो इस प्रकार से हम इसको भी सॉल्व कर सकते हैं। अब देखो इसमें अगला क्वेश्चन क्या दिया है, एक मशीन का मूल्य 10% वार्षिक दर से घटता है। यह 3 वर्ष पूर्व खरीदी गई थी। यदि इसका वर्तमान मूल्य 87,480 हो तो इसका क्रय मूल्य कितना था। यानी 3 वर्ष पहले की वैल्यू मुझे निकालनी है। देखो वर्तमान में कितना है, 87,480 है। तो पहले के लिए मैंने क्या बोला था कि 10% की कमी होती है, यानी 90/100। तो पहले के लिए इसका उल्टा कर देंगे तो कितना हो जाएगा, 100/90। ये पहले साल के लिए होगा 100/90। ये दूसरे साल के लिए 3 वर्ष पूर्व का मतलब 3 साल का निकालेंगे। तो ये हमने 3 साल का निकाल दिया। अब इसको सॉल्व करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा। तो इससे ये कैंसिल, 9 से इसको काट दो, 9 9 81, 7 9 63 और 1 यानी 9 दूनी 18। तो कितना हो जाएगा, ये 972 हो जाएगा। फिर इससे इसको कैंसिल कर दो, इससे इसको कैंसिल कर दो, फिर 9 से इसको काट दो, तो फिर होगा 9 एकम 9, इसमें नहीं जाता तो 0, और 8 9 72, फिर 9 से काट दो तो 9 एकम 9, 9 दूनी 18। तो कितना हो जाएगा, 12, कितने जीरो बचे, 1 2 3 4 जीरो बचे, यानी 1,20,000 रुपये हो जाएगा। इसका मतलब कौन सा हमारा आंसर होगा, सी वाला हमारा आंसर होगा। ठीक है। तो इस प्रकार से हम इसको सॉल्व कर सकते हैं। अब इसके जो बाकी के क्वेश्चन हैं वो हम अगली वीडियो में कवर करेंगे। तो वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं आपसे इसके अगले पार्ट में, तब तक के लिए बाय बाय।